بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنفسكم وأهلكم نارا وقال الله تبارك وتعالى إنك لعلى خلق عظيم صدق الله العظيم الله سبحانه وتعالى نے ہم تمام کو انسان بنایا اور اس انسان میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں مسلمان بنایا ہے۔ ایک تو اشرف المخلوقات قرآن ہمیں کہہ رہی ہے کہ آپ انسان ہیں، آپ سب سے اشرف ہیں، سب سے اچھے ہیں، بیسٹ کوالٹی سب سے زیادہ اللہ رب العزت نے انسان کی بنائی ہے، اور اس میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں مسلمان بنایا، اسلام والا، کلمہ والا اللہ نے ہمیں بنایا۔ ہم کہتے ہیں کہ کریلا نیم جڑا، سونے پہ سہاگا، ایسے ہی اللہ رب العزت نے ہمیں انسان بنا کر ہمیں مسلمان بنایا، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا، اللہ نے حضور کی امت ہی بنایا۔ وہ ہستی کہ جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے یہ ساری چمک دمک اللہ رب العزت نے اس کی وجہ سے کی ہے، ہمیں اللہ رب العزت نے اس کا امت ہی بنایا۔ یہ سارے فضائل ہیں ہمارے، یہ ہمارا ایک عہدہ، ہمارا ایک درجہ ہے اللہ رب العزت کے یہاں پر۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو کبھی پہچانا نہیں، ہم اپنے آپ کو بھول گئے، ہم اپنے آپ کو کھو بیٹھے ہیں کہ ہم کون ہیں۔ ہم تو اللہ کی تمام مخلوقات میں سب سے افضل ہے، اللہ نے بنایا افضل، لیکن کہ افضل حقیقت میں کون، کہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرے گا، حضور کے طور طریقے پر عمل کرے گا، یہ آدمی سب سے اچھا ہے، سب سے افضل ہے۔ لیکن کوئی آدمی، انسان کوئی آدمی کہ چاہے کچھ بھی کر لے، اسلام قبول کر لے، مسلمان ہو جائے، اور بڑے بڑے دعوے کریں کہ میں نبی کو مانتا ہوں، میں نبی کو چاہتا ہوں، محبت کرتا ہوں، لیکن اس کی زندگی میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال نہیں ہیں، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم والے اخلاق اس کی زندگی میں نہیں ہیں، یہ آدمی کامیاب نہیں ہے، یہ کسی بھی درجے میں یہ افضل نہیں ہے۔ اسی لیے یہ کہا جاتا ہے کہ جب آدمی سدھر جاتا ہے، حضور کی تعلیمات پر عمل کرتا ہے، تو یہ اپنے آپ کو فرشتے سے اوپر کر لیتا ہے، لیکن جب یہ آدمی اپنے آپ کو بھول جاتا ہے، حضور کی تعلیمات کو چھوڑ دیتا ہے، اللہ کے احکامات کو چھوڑ دیتا ہے، بھول جاتا ہے، تو یہ آدمی جنگل کے جانوروں سے بھی زیادہ، بلکہ شیطان سے بھی زیادہ ڈینجر اور خطرناک ہو جاتا ہے۔ اللہ نے اپنا کام کر دیا، اللہ نے ہمیں دنیا میں بھیجا، حضور کی امت میں بھیجا، کلمہ والا بنایا، اور کلمے والے ماحول میں اللہ رب العزت نے ہمیں پیدا کیا ہے، اللہ نے اپنا کام کر دیا۔ ہمارا اب کام باقی ہے، ہماری طرف سے پہل کرنی باقی ہے، ہماری طرف سے ابتدا کرنی باقی ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا،
अल्लाह के नबी की तालीम को सीखना, हुजूर क्या बताकर गए, क्या कहकर गए हैं, उसको सीखना, उस पर अमल करना, बस इतना बाकी है। जो आदमी इतना कर लेवे, जो अल्लाह के नबी की तालीमात को सीख लेवे, उस पर अमल कर लेवे, उसको जन्नत में जाने से कोई नहीं रोक सकता। हाँ, उसको कोई नहीं रोक सकता। इसलिए हम में से हर आदमी इस बात की पहल करे, हम इसके अपने आप को आदि बनाए। मेरे माशाल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह ने हमारे भावनगर में बहुत सारे उलमा को पैदा किया। पूरी जान बिछी हुई है, पूरे 100 तकरीबन 100 उलमा इकराम, बल्कि 110 उलमा इकराम हमारे भावनगर शहर में मौजूद है। हाँ, इनके पास जाएं, इनसे इनके पास बैठें और पूछें कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की तालीम क्या है। इनसे पूछें, दरियाफ्त करें, क्योंकि ये अल्लाह के नबी की तालीम को जानते हैं, उसको पढ़ते हैं, उसको सुनते और सुनाते हैं। ये उनके वारिस हैं, ये नबी के वारिस हैं, इनके पास सारी मालूमात हैं। हम उनके पास जाकर बैठे, हम मोहताज हैं, हमें इस बात की सीखने की जरूरत है। इसलिए हम अपने आप को इसका आदि बनाए और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात को अपनाए, क्योंकि उसके बगैर कोई कार्यचार नहीं। एक आदमी नमाज पढ़ रहा है, हाँ नमाज पढ़ी, लेकिन उसने अल्लाह के नबी की तालीमात को छोड़ दिया, नमाज के जो सुनन है उसको अदा नहीं किया, अपनी मन मर्जी के एतबार से नमाज पढ़ी। इसके ऊपर से अगर नमाज सही हुई तो इसके ऊपर से इसका जिम्मा तो पूरा हो जाएगा, लेकिन इस नमाज से जो फायदा होना चाहिए था, इस नमाज से जो नफा होना चाहिए था, वो इसको नहीं होगा। नमाज का फायदा क्या, नमाज का नफा क्या? कि नमाज का नफा ये है, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज गुनाहों से रोकती है। इसका सबसे छोटा नफा कि नमाज गुनाहों से रोकती है, ऐसे रोकती, नमाज गुनाहों को खा जाती है, खत्म कर देती है, इस तरीके से जैसे आग लकड़ी को खा जाती है। आग लग जावे, लकड़ी खत्म हो जाती है, बस उसी तरीके से आदमी नमाज पढ़ना शुरू कर दे, उसके गुनाह, उसके गुनाह, उसके जो गुनाह है वो सब साफ हो जाएंगे। लेकिन कब? कि जब हम अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की बताई हुई नमाज पढ़ेंगे, तब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का साफ लफ्जों में यह ऐलान है, सल्लु कमा रअयतुमुनी उसल्ली, के लोगों ऐसे नमाज पढ़ो जैसे मुझे नमाज पढ़ते हुए देखा है, यानी कि जैसे मैंने नमाज पढ़ी है ऐसे नमाज पढ़ो, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का यह फरमान है। हाँ, हमारे नबी का फरमान है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मदीने वाले का फरमान है कि लोगों ऐसे नमाज पढ़ो जैसे मैंने नमाज पढ़ी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बहुत ही खास वाक्या बुखारी में भी लिखा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, तशरीफ लाए और फिर वुजू किया, सहाबा को कहा देखो मैं वुजू करता हूँ, हुजूर ने वुजू किया, फिर दो रकात नमाज पढ़ी, सहाबा को नमाज सिखाई और फिर यूं कहा कि सुनो, जो आदमी ऐसे वुजू करेगा और ऐसे नमाज पढ़ेगा ये आदमी कामयाब होगा। हाँ, ये आदमी कामयाब होगा, इसकी नमाज कबूल होगी, इसकी नमाज नमाज कहलाएगी। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, हम किसी और को नहीं कहते, हम अपने गिरेबान में खुद जांचे, अपने आप को पूछे, हम अपनी नमाज को चेक करें कि हमारी नमाज क्या इस लायक है, क्या इस लायक है हमारी नमाज के अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ऐसी नमाज पढ़ी होगी। नमाज को सही करना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। कम से कम दर्जे में हम अपने नमाज के जो बाहर के अरकान है, जो किराज वगैरह जो ये सब कुछ है, कम से कम इसको तो दुरुस्त कर ले, इसको तो हम सही कर ले। अल्लाह का ध्यान रहना न रहना ये दूसरी बात है, सबसे पहली बात ये है कि नमाज के अंदर के और बाहर की जो चीजें हैं, नमाज के जो शराइत और जो फराइज है, नमाज का जो वाजिबात है, कम से कम इसको तो दुरुस्त कर ले,
कम से कम हम रुकू सजदा किस तरीके से किया जावे उसको तो हम सीख ले, उसको तो हम उसको दुरुस्त कर ले, सही तरीके से उसको तो अदा करे। मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गो, आज हमारी नमाज में सिर्फ नमाज के शराइत और फराइज का कुछ लिहाज होता है, हमारी नमाज में न वाजिबात का लिहाज है न नमाज के सुनन का कुछ लिहाज है। नमाज में अल्लाह का ध्यान रहना तो बहुत दूर की बात है, बहुत दूर की बात है। अगर किसी से पूछ लिया जावे तो इमाम साहब ने बजर में कौन सी सूरत पढ़ी थी, हमें कुछ पता है क्या दी नहीं। इसलिए मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गों, अफसोस इस बात पर होता है, रोना इस बात पर होता है कि हमारी नमाज दुरुस्त नहीं है, इसीलिए सारी मुसीबतें और इसीलिए सारी आफतें और बलाएं सब कुछ इसीलिए है। मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, आपसे दरख्वास्त करता हूं कि हम अपनी नमाज को दुरुस्त करें, अपनी नमाज को दुरुस्त करें, उलमाए किराम के पास उठना बैठना करें, उनसे सोहबत इख्तियार करें, किसी एक आलिम को पकड़ लें कि भाई मैं हफ्ते में एक दिन तुम्हारे पास आया करूंगा, 15 दिन में एक मरतबा आया करूंगा। बहुत ज्यादा बिजी है तो कम से कम इतना तो करें कि हम महीने में एक मरतबा किसी आलम के पास 1-1.5 घंटा हम उसके पास बैठेंगे, उसे हम पूछेंगे। हाँ, हर बात उससे पूछो, किसी बात में शर्म महसूस ना करो, किसी बात में शर्म महसूस ना करो। आज अगर हमने शर्म महसूस की कि यार मैं इतना बड़ा हो गया, मैं इतनी बड़ी दुकानें 2-2 दिन की दुकानें हैं, इतना बड़ा कारोबार है, या मैं इस ओहदे पर बैठा हुआ हूँ, लोग मुझे हाजी साहब कहकर बुलाते हैं, रोज लोग मुझे काका और भाई कह के बुलाते हैं, लेकिन मुझे नमाज नहीं आती, मुझे सूरह फातिहा नहीं आती, मुझे सना नहीं आती, मैं मौलाना के पास जाकर या इमाम साहब के पास जाकर या हाफिज साहब के पास जाकर मैं कैसे कहूं कि यार मुझे तो सना भी नहीं आती, आप मुझे जरा सना याद करा दो, आप मेरी हत्या जरा सुन लो, मैं कैसे कहूंगा, मुझे तो शर्म लगेगी, जाने भी नहीं करना, जैसे आता है कर लो। मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, देखो इस बात पर हम कभी अल्लाह के यहां छूटने वाले नहीं है, हाँ कभी छूटने वाला नहीं है। हम ये नहीं कह सकते कि अल्लाह मुझे कोई ऐसा बंदा मिला नहीं जिसके पास बैठकर मैं सीख लूं। मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे दरमियान में उलमाए किराम की पूरी जाल बिछा रखी है। हाँ, शर्म महसूस ना करो, सीख लो, पूछ लो उलमाए किराम के पास जाकर, उनके पास बैठो, उनका वक्त लो कि भाई मुझे आप 1 घंटा दे दो, आप कल ही 10 मिनट मुझे दे दो, कम से कम ये भी नहीं कर सकते चलत फिरत करते हुए चलते फिरते हम उलमाए किराम के साथ चले और उनको हम अपनी सूरह फातिहा सुना दे, उनको अतिया सुना दे, हम इतना तो कर सकते, इतना तो हो सकता है। अगर ये भी नहीं हो सकता, अगर तो हाल शर्म लगती है, अल्लाह ने हमें शानदार मकान दिया है, हम किसी आलिम की या किसी हाफिज को अपने घर बुला लें, उनको दावत कर दे, उनको बुलाए कि आ जाओ आज आप हमारे यहाँ नाश्ता कर लेना, अब वो आएंगे नाश्ता करने के लिए, खाने के लिए आएंगे, उनको कहो कि मौलाना खाना तो एक दावत एक बहाना था, लेकिन असल काम तो ये है कि आप मेरी जरा नमाज चेक कर लो। मस्जिद में शर्म लगती है, मदरसे में शर्म लगती है, छोटे बच्चे हैं, यह मेरा घर है, यहां मुझे किसी बात से कोई शर्म नहीं, आप जरा मेरी नमाज चेक कर लो। इस बहाने किसी आलिम या हाफिज की दावत भी हो जाएगी, आपका आपका पैसा किसी आलिम के पेट में जाएगा, आपका खाना किसी हाफिज साहब के पेट में जाएगा, वो नमाज पढ़कर दुआ करेगा, वो आपका खाना खाके अल्लाह से दुआ करेगा। मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गो, हमें कुछ पता नहीं हमारा पैसा कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, कभी थोड़ा बहुत पैसा किसी हाफिज आलिम के खाने पीने में खर्च हो गया या किसी की कुछ जरूरत में उसका इस्तेमाल हो गया। मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गो, ये पैसा वो है जो कयाम के दिन जाये होने वाला नहीं है, हाँ ये जाये नहीं होगा, और इसका हिसाब नहीं, इसका बदला दिया जाएगा, इसका हिसाब नहीं होगा कि ये क्यों किया, बल्कि इनका यूं किया जाएगा कि ये तूने किसी आलिम की जरूरत के लिए इस्तेमाल किया है, ले इसके बदले में मैं तुझे ये देता हूं। इसलिए हम नमाज को सीखें, आज बहुत जरूरत है, आज हमारी नमाजें दुरुस्त नहीं है, लोग बहुत सारे दुआ कर रहे हैं, हाँ जिससे मुलाकात होती है हर कोई यही कहता है भाई मौलाना दुआ करना, अजी साहब दुआ करना, फलाना साहब दुआ करना, अरे भाई सब दुआ कर रहे हैं, सब दुआ कर रहे हैं, फिर भी हमारे काम नहीं बनते, क्यों? क्योंकि हमारी नमाज दुरुस्त नहीं।
अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि जब तुम्हारे दिल में से इस्लाम के अहकाम की इज्जत और वक़्त निकल जाएगी तो तुम्हारे बरगुजीदा बंदों की दुआएं तुम्हारे लिए कबूल नहीं की जाएगी। आज नमाज की इज्जत हमारे दिल में नहीं है, उसकी वक़्त हमारे दिल में नहीं है, इसलिए हमारी नमाजें फौत होती चली जा रही है, इसीलिए नमाज छूट रही है। अगर नमाज के बारे में जरा बराबर भी इज्जत और उसकी कुछ वक़्त उसकी कीमत हमारे दिल में होती, मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, मिंबर नबवी पर बैठा हूँ, ये अल्लाह के नबी का मिंबर है, मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, थोड़ी सी भी हमें हमारे दिल में नमाज के बारे में कोई कीमत होती हमारी नमाज फौत ना होती, हमारी नमाज छूटती नहीं। ये ठंडी का माहौल है, इस ठंडी के माहौल में आदमी अपने बिस्तर से अलग होकर अल्लाह के सामने दो रकात नमाज फजर अदा करता है, हाँ दो रकात नमाज फजर अदा करता है, लेकिन नहीं होता है। क्यों? कि हमारे दिल में कुछ कमी है, कुछ ईमान की कमी है, कुछ आमाल की कमी है। मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गों, अपने आप को अभी से कंट्रोलो, अपने आप को अभी से चेक करो, अभी मौका है, पता नहीं हम में से असर में कौन जिंदा होगा, कौन जिंदा होगा, हम में से कोई नहीं जानता। इसलिए मैंने जो बात बताई कि अपनी नमाज को सही करो, उसको दुरुस्त करो और हमारे किराम की सोहबत इख्तियार करो, किसी एक आलिम को पकड़ लो कि महीने 15 दिन में हम इसके पास बैठेंगे, आप हमें कुछ सिखा देना, जो मसला पेश आए हर कोई मसला उससे पूछो, घरेलू जिंदगी पूछो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में कैसे रहते थे। अभी हम लोग जमात में थे, मैंने साथियों से यूं कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवी आयशा को हमेशा हुमेरा कहके बुलाते थे, हुमेरा कहके बुलाते थे। एक मरतबा किसी ने हजरत आयशा से यूं पूछा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वसलाम तुमसे खुश है या नाराज है, तुम्हें कैसे पता चलता है। हाँ, एक सहाबी ने पूछा अल्लाह के हजरत आयशा सिद्दीका से कि हुजूर तुमसे खुश है या हुजूर तुमसे नाराज है, तुम्हें कैसे पता चलता है। हम जरा अपना सोचे कि हम घर में खुश है या नाराज है, हमारे घर वालों को कैसे पता चलता है, किस अंदाज से पता चलता है, हम क्या करते हैं जब खुश होते हैं और क्या करते हैं जब नाराज होते हैं। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की तालीम देखो, हुजूर जब खुश होते हैं हुजूर हजरत आयशा को हुमेरा कह के बुलाते हैं, और जब हुजूर हजरत आयशा से नाराज होते हैं, कहीं किसी चीज से नाराज होते हैं, तो हुजूर हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा को कोई लफ्ज नहीं कहते, सिर्फ हजरत आयशा को आयशा कह के बुलाते हैं, आगे पूछे कुछ नहीं कहते, आयशा कह के बुलाते हैं। हम क्या क्या अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। हजरत आयशा कहती है जब मुझे मेरा हबीब हुमेरा कहता है तो मुझे इस बात का एहसास होता है आज मेरे नबी मेरे हबीब मुझसे बहुत खुश है, और जब वो मुझे आयशा कह के बुलाते हैं तो मुझे एहसास होता है आज मेरे हबीब मुझसे नाराज है, आज मुझसे नाराज है। हुमेरा का लफ्ज क्या होता है, हुमेरा का जो लफ्ज है उसका जो माना है, उसका ट्रांसलेशन जो है, उसको अरबी में लाल घोड़े कहा जाता है, उसको गुलाबी गाल वाले कहा जाता है, पिंकी उसका मतलब होता है। अल्लाह के नबी सल्लम हजरत आयशा को हुमेरा कह के बुलाते थे। आज हमने कभी अपनी बीवी को मोहब्बत से बुलाया नहीं, दो लफ्ज मोहब्बत के हम नहीं सुनाते अपनी बीवी को, किसी के सामने कुछ भी सुना देते हैं, उसको गालियां देकर हम बुलाते हैं। मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, ये अल्लाह की नेमत है, ये जो बीवी है ना ये अल्लाह की नेमत है, सुनो इसकी कदर करो, इसकी इज्जत करो, इसकी कदर करो, इसकी इज्जत करो। अगर इसकी कदर ना की, इसकी इज्जत ना की, कल कयामत के दिन मरने के बाद अल्लाह को जवाब देना होगा, अल्लाह को जवाब देना होगा। इसलिए उससे माफी मांगो, उसके सामने तू शुरू होकर न बोलो, उसके सामने गुस्सा न निकालो। मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, ये अल्लाह के नबी की एक जिंदगी है, असल तो इसी को बयान करना था, लेकिन मैंने सोचा कुछ बात आ जावे, कुछ दूसरी बातें आ जावे, इसलिए मैंने नमाज की भी बात बता दी। ये दोनों चीजें बहुत जरूरी है, घरेलू जिंदगी और अल्लाह की इबादत की जिंदगी, ये दोनों जरूरी है। उलमाए किराम के पास बैठे, उनसे पूछे कि नबी घर में कैसे थे, बाहर कैसे थे, नबी की इबादतें कैसी थी, इसको कर अमल करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम तमाम को दुनिया आखिरत की कामयाबी अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।